बड़ी ना सिंपल सी बात है लेकिन बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है। देखिए इस चीज़ को समझिएगा। इन शॉर्ट क्वेश्चन प्रस्तुत करता हूँ। वी आर ट्रूली ब्लेस्ड। मैं आपको बताता हूँ, परमात्मा की इतनी बख्शिशें हैं, प्रभु की इतनी बड़ी देन है, जो ये आबो हवा दी है, ये एटमॉस्फेयर है, ये हमें सांस लेने को हवा दी है, पानी दी है, ये जो प्लांट्स दिए हैं, पौधे दिए हैं, और इन पौधों से बहुत इंपॉर्टेंट दवाएं तैयार की जाती हैं, स्पेशली इन होम्योपैथी, आयुर्वेद में भी एंड होम्योपैथी में भी। ये जो प्लांट्स हैं ना, इनके अंदर ना बहुत से ऐसे बायो ऑर्गेनिक कंपाउंड्स अवेलेबल रहते हैं और इन अबंडेंस हैं, बेशुमार हैं, जहां से हम अपनी दवाएं तैयार कर सकते हैं। और इनमें ना 3 इंपॉर्टेंट बायो ऑर्गेनिक कंपाउंड्स की बात चल रही है। इसमें 3 इंपॉर्टेंट कंपाउंड्स मैं बताता हूं आपको, जो बहुत बेशुमार है, उनकी मात्रा इन अबंडेंस है, उसमें इंपॉर्टेंट भी हैं। 3 इंपॉर्टेंट है। वो कौन से हैं? वो हैं सैपोनिन्स, फ्लेवोनॉइड्स और एल्कलॉइड्स। अगर आप मेरे वीडियोस रेगुलर देखते हैं ना, जो प्लांट से तैयार की गई है, प्लांट से तैयार की गई रेमेडीज है ना, उनमें अक्सर मैं बात करता हूँ ये जो सैपोनिन्स हैं या फ्लेवोनॉइड्स हैं, एल्कलॉइड्स हैं, ये 3 बहुत इंपॉर्टेंट बायो ऑर्गेनिक कंपाउंड्स हैं जो पौधों से हमें मिलते हैं। और ये जो रेमेडीज तैयार होती है ना, ये बेसिकली ये 3 कंपाउंड्स ही हैं जिसके फायदे हम ले रहे हैं प्रभु की अपार कृपा से। सत श्री अकाल दोस्तों, वेलकम टू गणानंद केयर्स। आज का एक और बहुत महत्वपूर्ण इंपॉर्टेंट टॉपिक रहेगा डिस्कशन के लिए। क्योंकि एक बहुत इंपॉर्टेंट रेमेडी आई है, बात करने की रिक्वेस्ट आई थी मिस्टर नितिन मोदी जी की तरफ से। नितिन जी, लॉट ऑफ थैंक्स। ये रेमेडी है सेनेगा ऑफिसिनालिस। आज ना सेनेगा की बात करेंगे, जिस ऊपर मैंने अभी इनिशियली आपके सामने इंट्रोडक्शन दी है, जो सैपोनिन्स की बात की है, फ्लेवोनॉइड्स की बात की है। इसमें ना ये जो सैपोनिन्स है ना, ये बड़े इंपॉर्टेंट है, बेशुमार हैं। इन आज की जो रेमेडी है सेनेगा रेमेडी में भी बेशुमार हैं, और इतने ज़बरदस्त इसका रोल है कि I can say that it forms a very important and strong backbone of modern medicine, drugs, homeopathy। क्योंकि ना इनके अंदर बड़ा इंपॉर्टेंट इनका बायोलॉजिकल रोल है, मेडिसिनल प्रॉपर्टीज हैं। वो एंटी बैक्टीरियल है, एंटी वायरल है, एंटी फंगल है, वो एंटी इंफ्लेमेटरी है, एंटी कैंसर है, इंसेक्टिसिडल हैं, और स्पेशली सैपोनिन्स, दे एग्जिबिट कोलेस्ट्रॉल लोअरिंग प्रॉपर्टीज एनिमल्स में और ह्यूमंस में। ये अगर आप बात समझ गए ना, तो सेनेगा रेमेडी समझनी इजी हो जाएगी, क्योंकि इसके अंदर सैपोनिन्स बेशुमार है। एक और रिक्वेस्ट आई थी, आई रिमेंबर, रिक्वेस्ट में क्यूलाया सेपोनेरिया की बात की थी। वो मे बी कपल ऑफ वीडियोस अगले वीडियो में बात करेंगे। वो भी इट्स अ रिच सोर्स ऑफ सैपोनिन्स। आइए सेनेगा की बात करते हैं। इसको ना स्नेक वोट बोलते हैं, स्नेक रूट बोलते हैं, रैटल स्नेक वोट बोलते हैं, लेकिन इसका सांप से लेने देना कुछ नहीं है, क्योंकि इसका सोर्स है वो प्लांट है, एक पौधा है। ये पौधे से तैयार की जाती है। हाँ, इसका नाम ये क्यों पड़ा वो बताता हूं आपको। क्योंकि इनिशियली इसको यूज किया जाता था जहां स्नेक बाइट्स होती हैं, सांप के काटने से जहर जो फैलता है ना, उसको एक एंटीडोट करती थी, यहां से शुरू हुआ, तो इसका नाम इस तरह ये पड़ा, स्नेक वोट। बेसिकली इट इज सेनेगा ऑफिसिनालिस। और ये जो जड़ें हैं ना इस पौधे की, उनको सुखा के उसका पाउडर तैयार किया जाता है, और उस पाउडर से इसका मदर टिंचर एंड अदर पोटेंसीज आर प्रिपेयर्ड। बाकी पोटेंसीज इसकी इस रूट से तैयार की जाती हैं, राइट। इसका हर्बल रोल समझ लीजिएगा। ये बताता हूं मैं आपको, क्योंकि सैपोनिन्स बहुत ना कुड़तन होती है ना, दे आर वेरी बिटर, नॉशियस से टेस्ट रहता है, उल्टी आने का मन करता है अगर उसको ऐसे अगर कंज्यूम कर लिया गलती से तो। और ये ना इट लीव्स अ स्क्रैपिंग काइंड ऑफ सेंसेशन, जैसे ना अंदर मन करता है खुरेदने का, इस तरह की ड्राई स्क्रैपिंग सेंसेशन रहती है, चाहे हमारे गले में हो। आगे बात करेंगे और कौन से एरियाज अफेक्टेड रहते हैं, बट इन शॉर्ट यहां समझिएगा, सेनेगा का जो मेन रोल है ना, वो अफेक्ट करता है हमारे म्यूकस मेम्ब्रेन्स को। कहाँ के म्यूकस मेम्ब्रेन्स को? चेस्ट के, यानी कि रेस्पिरेटरी डिसऑर्डर्स में काम आता है, हमारे ब्लैडर के, यानी कि यूरिनरी ब्लैडर कह लें, या किडनीज के रोल में काम आता है, एंड थर्ड इज आईज। ये जो 3 एरियाज है ना, इसके फील्ड ऑफ एक्शन, यहाँ होम्योपैथिक अगर रोल समझे तो बेसिकली जो इंपॉर्टेंट रोल है वो यहाँ है, आईज, चेस्ट एंड ब्लैडर। और सबसे इंपॉर्टेंट बात बताऊं मैं आपको, इस दवा के ऊपर एक्सटेंसिव प्रूविंग्स हुई हैं, जिस वजह से ना हम सबका ना कॉन्फिडेंस और बढ़ता है इन यूजिंग दिस ड्रग।
और सक्सेसफुली इसको यूज़ किया गया इन होम्योपैथी। हमारी प्रिस्क्रिप्शंस में बहुत इंपॉर्टेंट रोल है सेनेगा का। जैसे मैंने बताया, ये स्नेक वेनम को उसको काउंटरैक्ट या एंटीडोट करने के लिए यूज़ किया जाता था, लेकिन सबसे पहले डॉक्टर टेनेंट ने इसको बखूबी यूज़ किया विद वेरी सक्सेसफुल रिजल्ट्स। इन्होंने यूज़ किया इन केसेस ऑफ डिस्निया, जहाँ सांस लेने में दिक्कत रहती थी, इन केसेस ऑफ कफ, खांसी के केसेस में, एंड इन केस ऑफ हिमोटाइसिस, जहाँ ना थूक में खून आता है, ब्लड इन स्पुटम कह लें, म्यूकस, किसी कारण से हो, लेकिन ये सिम्टम्स आते हैं जहाँ ना, तो इसको सक्सेसफुली ट्रीट किया गया। फर्दर ही ऑल्सो ट्रीटेड केसेस ऑफ प्लूरेसी, निमोनिया एंड हाइड्रोथोरैक्स। ये बड़े इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, ये थोड़ा समझिएगा। ये हम समझते हैं, वी हैव गॉन थ्रू दीज टर्म्स टाइम एंड अगेन। निमोनिया हम सब समझते हैं, हमारे जो लंग्स हैं ना, फेफड़े हैं, उनके अंदर जो एल्वियोलर सैक्स हैं, यानी कि देखिए इतने भीतर जाके वहाँ फ्लूइड जम जाता है कह ले, या म्यूकस से पस बन गई है, निमोनिया। दूसरा मैंने टर्म यूज़ किया प्लूरेसी। प्लूरेसी भी हम समझते हैं, ये टर्म्स ना मेरे अक्सर वीडियोस में यूज़ किए गए हैं, शॉर्ट में आपको बता देता हूँ। जहाँ जो हमारी लाइनिंग है ना, हमारी फेफड़ों की कह लें, लंग्स की, उनमें इन्फ्लेमेशन हो गई है, लंग्स की लाइनिंग है, चेस्ट की लाइनिंग कह लें, जिस वजह से ना खांसी आती है, सांस लेने में दिक्कत आती है, सब सिम्टम्स जुड़ते हैं। एंड थर्ड टर्म आई यूज्ड वाज हाइड्रोथोरैक्स। ये बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है। हाइड्रोथोरैक्स माने, थोड़ा आइडिया हो जाता है, हाइड्रोथोरैक्स हमारे थोरैक्स के अंदर, हाइड्रो यानी कि पानी जम जाना। बेसिकली इट इज नथिंग बट फ्लूइड इन द प्लूरल कैविटीज, वहाँ कलेक्ट हो जाता है। अच्छा, ये ना कार्डियक फेलियर के केसेस में अक्सर देखने में आता है हाइड्रोथोरैक्स के। इट्स अ वेरी टिपिकल एग्जाम्पल। सही है, ये सब इसकी बेसिक गुण हैं। सैपोनिन्स की वजह से इसके अंदर ये गुण आते हैं, जिस वजह से इसकी 3 इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टीज सामने आती हैं। फर्स्ट इज एज ए स्टिमुलेंट, ठीक है, एज ए डायफोरेटिक सेकंड, एंड थर्ड इज एज एन एक्सपेक्टोरेंट। एज ए स्टिमुलेंट यानी कि ये जो अपने एक्शन से ना एक जैसे लॉस्ट जो एनर्जी खत्म हो गई थी बॉडी के अंदर, स्टिमुलेट करते वापस आती है। एंड सेकंड इज एज ए डायफोरेटिक, यानी कि जो हमारे बॉडी से ना पसीना बाहर निकालता है, स्वेटिंग या पर्सपिरेशन कह लें, वो बढ़ जाती है, ऐसे डायफोरेटिक काम करता है। एंड थर्ड इज एक्सपेक्टोरेंट, हम सब समझते हैं जो अंदर जमा हुआ ना फ्लेम, म्यूकस, वो पतला करके बाहर निकालेगा, एक्सपेक्टोरेंट। तो इस वजह से इसका यूज जो देखा गया है ना, क्रॉनिक ब्रोंकाइटिस के केसेस में बहुत अच्छा यूज देखा गया। तो इस सब की डिस्कशन से हम ये कह सकते हैं कि इसका होम्योपैथिक रोल बड़ा इंपॉर्टेंट है, जहां कंडीशंस हैव अफेक्टेड द म्यूकस मेम्ब्रेन्स, कहाँ की, वही हमारे आईज की, हमारे चेस्ट की, हमारे ब्लैडर की। ये 3 वेरी इफेक्टिव यहाँ रहता है एरियाज ऑफ एक्शन। ऑल्सो मैंने बताया प्लूरेसी है, हाइड्रोथोरैक्स यानी कि जो हमारे चेस्ट के लाइनिंग्स हैं ना, वो अफेक्टेड होती हैं। इसी वजह से आइए सिम्टम्स की बात करते हैं। शॉर्ट ये 3 प्रमुख सिम्टम्स ही लेंगे। सबसे पहले चेस्ट के सिम्टम लेते हैं, हमारे छाती के क्या सिम्टम्स रहते हैं। याद रखिएगा, ऑप्रेस्ड सी फीलिंग रहती है। बड़े इंपॉर्टेंट सिम्टम्स आपके सामने रख रहा हूँ। ऑप्रेस्ड यानी कि वजन रखा गया, जैसे वेट आ गया चेस्ट के ऊपर, और इस तरह की फीलिंग रहती है जैसे हमारे फेफड़े ना वो दब रहे हैं पीछे हमारी स्पाइन की तरफ, दब रहे हैं, यानी कि ऊपर से दबाव पड़ रहा है, इस तरह की फीलिंग रहती है। और अगर साथ में खांसी आए, छींक आए, ज्यादा बोलने से सोरनेस यानी कि दिक्कतें और बढ़ती हैं, बहुत बढ़ती हैं। साथ में जलन सी होती है चेस्ट में, बर्निंग इन चेस्ट एरिया। और मैंने बताया ना ड्राई स्क्रैपिंग, ये बड़ा इंपॉर्टेंट सिम्टम है। अंदर जैसे ना खुरेदने का मन करता है, हमारे थॉरैक्स एरिया में, हमारे चेस्ट के एरिया में ना ड्राई स्क्रैपिंग की फीलिंग महसूस होती है। और चेस्ट में चलिए लंग्स के सिम्टम्स साथ जुड़ते हैं, फेफड़ों के सिम्टम्स मैं आपको बता रहा हूँ। जैसे ना बड़ा इंपॉर्टेंट है कफ का सिम्टम, जो खांसी आती है ना, ये टिपिकल सिम्टम है सेनेगा का, याद रखने वाला है। खांसी जो खांसते खांसते एंड में ना छींक आए, यानी कफ दैट ऑफन एंड्स इन स्नीज। होता है ऐसा कई बार, देखा आपने सिम्टम ऐसा कई बार होता है कि खांसते खांसते ना एंड में लगातार खांसते खांसते जब खांसी रुकेगी तो एक छींक आके रुकेगी, ऐसा होता है कई बार। सेनेगा हेल्प करती है। अब क्रॉनिक ब्रोंकाइटिस की मैंने बात की, याद रखिए ब्रोंकाइटिस ऑफ द एज्ड, बुजुर्गों में अगर ये सिम्टम्स आते हैं ना ब्रोंकाइटिस की, तो ये तो रामबाण दवा से कम नहीं है। वही सिम्टम्स आएंगे, रैटलिंग ऑफ म्यूकस, अंदर म्यूकस जमा पड़ा है, बहुत टफ है, बहुत प्रोफ्यूज है बुजुर्गों में, यानी कि क्रॉनिक ब्रोंकाइटिस ऑफ द ओल्ड पीपल, वहां हेल्प करती है सेनेगा। और जो पुराने दमे के केस है ना, ओल्ड एस्थमेटिक्स,
जहां कंजस्टिव किस्म के अटैक्स होते हैं, बार बार होते हैं, सेनेगा को हाई पोटेंसी में दें, वहां हेल्प करती है। तीसरी इंपॉर्टेंट थी वो हमारी आईज की, ठीक है, आंखों के सिम्टम्स, वो समझिए। आंखों में ना ड्राइनेस रहती है और आई बॉल्स का साइज बड़ा महसूस होता है। जो हमारी आई के ऑर्बिट्स हैं, जहां ये कंटेन्ड है, जहां ये रखी गई हैं, अंदर स्थित हैं, वो टाइट महसूस होते हैं। ऐसा महसूस, इज ए सेंसेशन ऑफ द आईज, ठीक है। और डबल विजन भी होता है कई बार, ये इंपॉर्टेंट है। एंड वेरी इंपॉर्टेंट सिम्टम इज जब हम कहीं देखते हैं, एक टक देखते हैं, जैसे हम कहते हैं एक टक देखना, लगातार एक ही जगह स्टेयरिंग करना कहीं, तो दिक्कतें बढ़ती हैं, आइज की दिक्कतें बढ़ती हैं। एंड फोर्थ इंपॉर्टेंट सिम्टम इज मस्कुलर एस्थेनोपिया। एस्थेनोपिया के ऊपर अलग से मैंने चर्चा की, ये दवाएं बताई हैं होम्योपैथी में। जैसे वक्त के साथ कह लें, आइज को यूज करते हैं, बढ़ती उम्र के साथ विजन में कमजोरी आना, आई साइट वीक होनी, ऐसे केसेस में सेनेगा हेल्प करती है। अब फाइनली लेते हैं ब्लैडर के सिम्टम्स, कह लें रीनल सिम्टम्स, किडनी के या पेशाब के, यूरिन के सिम्टम्स। इसमें क्या रहता है, किडनी एरिया में ना हैवीनेस रहती है, पेन, दर्द करेगा किडनी का रीजन। यूरिन की मात्रा कम रहती है, ग्रेटली डिमिनिश्ड रहती है यूरिन, लेकिन जब यूरिन पास करते हैं ना तो उसमें फोम आती है, झाग होती है और म्यूकस दिखता है। अगर हम यूरिन को कहीं कंटेनर में रखें ना तो उसमें म्यूकस के पार्टिकल्स साफ दिखते हैं, श्रेड्स ऑफ म्यूकस आर विजिबल। इतनी इंफॉर्मेशन में इसके ख्याल से काफ़ी है। हाँ, थोड़ी मोडालिटी समझिएगा, ये इंपॉर्टेंट है। जब सेनेगा हम देने लगे हैं ना तो इसमें ना पेशेंट को क्या इंपॉर्टेंट कंडीशंस रहती हैं, उसको बाहर चलने में ना, जब व्हेन वॉकिंग इन द ओपन एयर, उसको रिलीफ मिलता है। बंद कमरे में, गर्म कमरे में, वार्म रूम, क्लोज्ड रूम में उसकी दिक्कतें बढ़ती हैं। सीढ़ियाँ चढ़ेगा, आगे को बेंड करेगा, स्टूपिंग या बेंडिंग फॉरवर्ड, टच करने से, क्योंकि सोरनेस आती है ना चेस्ट के एरिया में, छूने से भी दिक्कत बढ़ती है, ज़्यादा बोलेगा दिक्कत बढ़ेगी। ये सिंपल मॉडलिटीज़ हैं जहाँ सेनेगा माइंड में रखनी ज़रूरी है चीज़ें। आइए डोजेज और पोटेंसी समझ लें। इनिशियल कंडीशंस में, जैसे एक्यूट सिम्टम्स में, आइडियली ना मदर टिंचर से बहुत अच्छी राहत मिलती है, स्पेशली इन द चेस्ट सिम्टम्स। ये जो कफ के सिम्टम्स मैंने ऊपर डिस्कस किए ना, तो मदर टिंचर क्यू फॉर्म में सेनेगा ऑफिस इट हेल्प्स। सेनेगा लेके आए आप, 10 से 12 बूंदें, आधे से ज़्यादा कप गुनगुना पानी दिन में 3 से 4 बार दीजिएगा। और जैसे थोड़े पुराने हो जाते हैं सिम्टम्स, जैसे अच्छा ब्रोंकाइटिस ऑफ ओल्ड पीपल मैंने बताया है ना, और क्रॉनिक ब्रोंकाइटिस हो गया या किसी केस में क्रॉनिक हो गई है समस्या, वी कैन डिपेंड अपॉन सेनेगा। 30 CH पोटेंसी, 200 CH में भी दे सकते हैं। 3 से 4 बूंदें 1 चम्मच पानी में डाल के दिन में 2 से 3 बार दीजिएगा। बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल अदा करती है सेनेगा। मैं उम्मीद करता हूँ ये जो सिम्टम्स, ये डिस्कशंस आपके सामने रखी हैं, जो प्लांट्स का रोल आपके सामने रखा है, सेनेगा का रोल आपके सामने रखा है, इससे आपको ज़रूर फ़ायदा होना चाहिए। और कोई डाउट है दोस्तों, कोई सुझाव है, अभी भी यू कैन मेंशन इन द कमेंट सेक्शन। यू कैन मेल मी एट gunanacares@gmail.com। अपने सुझाव ज़रूर भेजा करें। एंड जुड़े रहें गुनाना केयर्स के साथ। मोर सच इन्फॉर्मेशनल वीडियो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा दोस्तों, थोड़ी ना मोटिवेशन मिलती है। परिवार जब बढ़ता है गुनाना केयर्स का ना, तो लोग जुड़ते हैं। उम्मीद करता हूँ आपको फ़ायदे पहुँचने चाहिए ना, जो मकसद है मेन इस चैनल का। खुशी होती है लोग जुड़ते हैं। तो जल्दी मिलेंगे अगले वीडियो में, अपने ख्याल रखिएगा ज़रूर। टेक केयर, गॉड ब्लेस।